अरे भैया ये क्या कर रहे हैं, उधर जाके खांसिए। अरे मैडम जी वो थोड़ा खांसी हो गया था ना, दवा लेने गया था हॉस्पिटल, बस ठीक हो जाऊंगा। अरे फुल्की कहाँ गई? भैया इसमें मिर्चा कम था, थोड़ा मिर्चा बढ़ा दीजिएगा। भैया ये तो बहुत तीखा, थोड़ा तीखा कम करिए। कोई बात नहीं मैडम जी, इस बार मिर्चा थोड़ा ज्यादा हो गया था, इस बार नहीं डालूंगा। अरे सर फुल्की खा लीजिए, देख क्या रहे हैं, खा लीजिए।